मुक्त भाव निष्पत्ति नेबे कांग्रेस नुआ मुख्य संगठन चलाइबारे तांको उपरे कौनसी नियंत्रण रहिबनी। कांग्रेस अध्यक्ष निर्वाचन लड़ुतुबा दुई प्रार्थी उपरे रिमोट कंट्रोल अभियोग को खंडन करिसेंती राहुल गांधी। कांग्रेस जे नुआ अध्यक्ष हेबे तांको उपरे गांधी परिवार नियंत्रण रहिबो बोली चर्चा हेउछि। एहाकु खंडन करिसेंती राहुल गांधी। भारत जोड़ो यात्रा बेले कर्णाटक रे राहुल कहिसेंती उभय शशि थरूर एवं मल्लिकार्जुन खड़गेंकर व्यक्तित्व रही सेमानक भितरु केही भी रिमोट कंट्रोल रहिबे नाही। सेमानंकु रिमोट कंट्रोल कहिबा असम्मान बोली राहुल कहिसेंती। दीर्घ 22 वर्ष परे कांग्रेस अध्यक्ष पद पई आसंता 17 तारिख रे निर्वाचन हेउछि। अक्टोबर 19 रे भोट गणति हेबो। दुई प्रार्थीक मध्यरु मल्लिकार्जुन खड़गेंक सहित गांधी परिवार समर्थन थिबा कुहा जाउछि। First of all, there is an election taking place, so I don't want to give my opinion on this election. Second of all, both the people who are standing have a position, have a perspective, and are people of stature and people of understanding. So I don't think either of them is going to be a remote control. I think frankly this tone is insulting to both of them.